मैं डॉक्टर मीता गुप्ता MBBS फैमिली फिजिशियन फॉर 40 इयर्स। आज मैं आपको कुछ बदलते मौसम में सर्दी सेट इन हो गई है उसके बारे में, बच्चों पे कितना असर आ रहा है उसके बारे में बताना चाहती हूँ। दो बातें हैं दिल्ली में, एक तो पोल्यूशन है तो उसकी वजह से एलर्जीज एंड खांसी, चेस्ट कंजेशंस काफ़ी देखे जा रहे हैं। इनसे प्रिवेंशन के लिए हम मास्क लगा सकते हैं, हाइजीन रखनी चाहिए, हाथों को धोना चाहिए खाने से पहले, बाकी दौरान भी सैनिटाइजर्स यूज़ कर सकते हैं क्योंकि बच्चे स्कूल जाते हैं, एक दूसरे से मिलते हैं तो उनसे भी इन्फेक्शंस लेके आते हैं। विटामिन सी हम बच्चों को दे सकते हैं टू बिल्ड द इम्यूनिटी। फूड आइटम्स में एक्सट्रीम्स नहीं होने चाहिए, बहुत खट्टा, बहुत ठंडा, ये हमें इस मौसम में अवॉइड करना चाहिए। बच्चों को अच्छे से कवर करके रखना चाहिए, जितनी लेयर्स बड़ा पहन के कंफर्टेबल होता है उससे एक लेयर ज़्यादा हो, बहुत ज़्यादा भी देने से पसीना आता है और उससे भी एक्सपोजर हो जाता है। तीसरी बात कि बच्चों को फ्लू वैक्सीन लगाना चाहिए। हर साल सितंबर अक्टूबर में एक नई वैक्सीन आती है जिसमें स्वाइन फ्लू और फ्लू के 3 स्ट्रेन्स मिले हुए होते हैं, वो हर साल बच्चों को ज़रूर लगवाने चाहिए। अब हम आते हैं कि अगर बच्चे को जुकाम हो ही जाता है, खांसी हो ही जाती है, तो पहले तो कोई घबराने की बात नहीं है, आराम से घर पे ही इलाज करा जा सकता है। उसको स्टीम दें, नेज़ल ड्रॉप्स, जनरली सेलाइन ड्रॉप्स अवेलेबल होती हैं, नाक बिल्कुल क्लियर रहे। चेस्ट पे आप ज़रूर विक्स वगैरह लगा सकते हैं। और नहलाने के बारे में आप सोच सकते हैं कि ठंडे पानी से ना नहलाएं, एक दिन छोड़ के नहला दें। और मैंने पहले ही कहा था कि सैनिटाइजर्स ज़रूर यूज़ करें जब जुकाम आ ही जाता है। एक बात आती है कि बच्चे को क्या खिलाएं क्या ना खिलाएं। हमारी तरफ से खाली बहुत ठंडा, जैसे फ्रिज की रखी हुई चीज़ें नहीं देनी चाहिए, बहुत खट्टी और बाज़ार के खाने नहीं देने चाहिए जब बच्चे को हो गया है। पर एक मिथ है कि दही ना दी जाए, चावल ना दिए जाएं, इन सब में, या फल ना दिए जाएं, ये बिल्कुल मेडिकल हिसाब से दिए जा सकते हैं, बस ठंडे नहीं होने चाहिए फ्रिज वाले। इन सबको रोकने से कोई फ़ायदा नहीं होता। एक बात है कि कभी कभी पेरेंट्स नोट करते हैं कि मेरे बच्चे को इससे ज़्यादा तकलीफ होती है, जैसे कोक्स, कोल्ड ड्रिंक्स, है ना, तो इनमें कई बार प्रिजर्वेटिव्स एंड कलर्स होते हैं जिनसे बच्चों को दिक्कत होती है, और आप अगर जानते हैं तो उसको अवॉइड आप ज़रूर कर सकते हैं। पर सारे खाने, चावल, दही, फल नहीं मना करने चाहिए। और जैसा मैंने कहा कि हो ही गया है तो स्टीम करेंगे, नेज़ल ड्रॉप्स रखेंगे, छाती पे विक्स लगा सकते हैं। अगर बलगम का रूप येलो या ग्रीन हो जाए, बच्चे को फीवर मोर देन अ डे परसिस्ट कर रहा है और हाई ग्रेड है, उल्टियाँ लग गई हैं बच्चे को, बच्चा खा पी नहीं पा रहा है, उस हालात में आपको डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए, फिर डॉक्टर देख करके बता सकते हैं। एक बात और होती है, पोल्यूशन प्लस चेंज ऑफ वेदर के टाइम, इस टाइम चेस्ट में वीजिंग वगैरह, ब्रोंकाइटिस बहुत बच्चों में पाई जा रही है। ज़्यादातर पेरेंट्स जिनके बच्चों को होती है उनको पता होता है कि नेबुलाइज हमें कर लेना चाहिए जल्दी, पर वही 1 या 2 दिन आप आराम से वेट करके देखें, अगर बच्चा इम्प्रूव हो रहा है तो ठीक है, नहीं तो डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए।